नाज़रीन, कोरोना वायरस के दौर ने लोगों को नफ्सियाती अमराज का शिकार कर दिया है। हाई ब्लड प्रेशर, डिप्रेशन, ये तमाम तर वजूहात गुस्से की वजूहात है। और गुस्से में बसा औकात इंसान ऐसे काम कर गुजरता है जो सारी ज़िंदगी नदामत उठाना पड़ती है। हिज़्बुल बार शरीफ से आप गुस्से का इलाज करेंगे। हा मीम ऐन सीन काफ, ये 5 हरूफ जो हरूफ मुक़त्तआत कहलाते हैं, इनको ज़ाफ़रान से लिख कर रोज़ाना एक तावीज़ पानी में घोल कर मरीज को पिलाया जाए। कितना ही गुस्से वाला शख्स क्यों ना हो, चंद दिनों में उसका गुस्सा ख़त्म हो जाएगा। 21 दिन का ये अमल ज़रूर करें। अल्लाह बरकतें अता फरमाए।